किया। आदम सफीउल्लाह आए गए, नूह नजीउल्लाह आए गए, इब्राहिम खलीलुल्लाह आए गए, इस्माइल ज़बीहुल्लाह आए गए, यूसुफ सदीकुल्लाह आए गए, याकूब अलैहिस्सलाम आए गए, इसहाक अलैहिस्सलाम आए गए, लूत अलैहिस्सलाम आए थे गए, अय्यूब अलैहिस्सलाम आए तो गए, हज़रत इसहाक जनाब हज़रत सुलेमान आए तो गए, दाऊद अलैहिस्सलाम आए तो गए, मूसा अलैहिस्सलाम आए तो गए, ईसा अलैहिस्सलाम आए तो गए। लेकिन ओ हुण आ गए आमना दे लाल जिन्हां दे आमण नाल सारियां दी नबूवतां बंद हो गईयां। हुण क़यामत तक सिर्फ नबूवत चलेगी ते कमली वाले क़यामत तक हुण कोई नबी नहीं आएगा, कोई रसूल नहीं आएगा, सारे हर एक अपनी शाना भी खा गए। हुण कौन आ गए? फरमाया कौन आ गए? यूं तो सारे नबी सौ गए। आपको सुभान अल्लाह। कितनी बड़ी मस्जिद है, कितने लोग हैं, लेकिन सुभान अल्लाह कमजोर है। आपको माशाअल्लाह। यूं तो सारे नबी मोहतरम है मगर सरवरे अंबिया तेरी क्या बात है। रहमते दो जहां एक तेरी जात है, ऐ हबीबे खुदा तेरी क्या बात। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों आए आप दे दादा जी हजरत अब्दुल मुत्तलिब जिंदा है। सुने अब्बा जी और नबी दे वालिद हजरत अब्दुल्ला वो वफात पा चुके।